Hello friends and welcome back आज के वीडियो में बैस तरफ एक छोटा सा word लेकर आया हूँ and that word is for some of my friends who are using a word that actually doesn't exist जी आ, मैं आपको बता दूँ कि हमारे कुछ दोस्त, हमारे कुछ friends, हमारे कुछ students एक ऐसे word दे उस करते हैं जो actual में होता ही नहीं है and that word is changement क्या बोल रहे हैं? changement अब आप कहेंगे कि अगर यह word नहीं होता है तो हम यहाँ पर किस word का यूज कर सकते हैं? तो guys, simply आपको जो word यूज करना वो है change what is that? it is simply change आप change की मैं पूरी meaning बताने वाला हूँ आपको सब से पहले change एक verb की तरह काम करता है और इसकी meaning होती ही to become or make something different किसी चीज को बदल देना या खुद ही बदल जाना उसको बोलते हैं to change traffic light changed from green to red for more example guys, this town has changed a lot पहले sentence का मतलब तर traffic light green से red में बदल गई दूसरा जो है उसका मतलब है कि यह जो town है यह काफी बदल गया है यह बहुत जादा यह काफी बदल गया है तो यह हो गया as a verb, अब अगर हम इसको as a noun use करेंगे तब आपकी question का answer मिलेगा कि आपको changement की जगह as a noun इसका use कैसे करना है तो इसकी जो meaning यह आपर as a noun है वो देखते हैं हम लोग the process of becoming or making something different यानि बदल आओ या पड़िवर्तन किसी चीज को बदलने की जो प्रिक्रिया होती है या किसी चीज के बदल जाने की जो प्रिक्रिया होती उसी को बोलते है change, क्या कहते है change, okay changement नहीं कहना आपको it is simply change थोड़ा सा कम use करेंगे न, क्यों इतना जादा बढ़ा के इसको use कर रहे है इसके example देखते है there was little change in the patient's condition overnight रात में patient की condition में थोड़ा सा बदला हुआ little का मतलब ना के बराबर okay one more example no change is to be done in the form यानि form में कोई भी परिवर्तन या बदलाओ नहीं करना है okay guys, तो उमीद करता हूँ कि आप आज के बाद change word के use properly करेंगे changement is not a word at all आप इसको use ना करें और कहीं पर भी खुद को शर्मिन्दा होने से बचाएं मिलते नेक्स्ट वीजियो में तब तक लिए stay happy, keep smiling, keep learning thanks for watching